गुड मॉर्निंग। जैसे हमें पता है बड़े लोगों में हार्ट डिसीजेस जैसे हार्ट अटैक्स, डायबिटीज़ ये बढ़ते जा रहा है। उसके बारे में इंडिया में काफ़ी जानकारी है और उसी वजह से लोग आजकल वॉक्स लेने जाते हैं, जिम्स में जाते हैं, डाइट में कुछ कंट्रोल करते हैं। काफ़ी चीज़ें कोल्ड ड्रिंक्स के बारे में डिस्कस की जाती है कि हाउ दे आर हजार्डस। लेकिन जिस तरह से है एलर्जी, दमा, ये बीमारियों के बारे में लोगों में जानकारी होनी चाहिए, वो नहीं है। जैसे कि एलर्जी इतनी बढ़ती जा रही है। 2013 में एक सर्वे हुआ था तो 400 मिलियन मतलब 40 करोड़ लोगों को एलर्जी, किसी को सर्दी के स्वरूप से, किसी को चमड़ी की एलर्जी, किसी को आँख की, तो किसी को फेफड़ों की जैसे दमा या खांसी जो रुकती नहीं है। और वही एलर्जी, दमा और आगे चल के काढ़ा दमा या सीओपीडी जिसे क्रॉनिक रेस्पिरेटरी डिसीज कहा जाता है। तो ये काढ़ा दमा भी जो देखेंगे तो 1990 में इसके बहुत कम पेशेंट थे। आज जो सीओपीडी बड़े लोगों में 2 नंबर का कारण है। जिससे काफ़ी लोग हॉस्पिटल्स में एडमिट जो होते हैं वो निमोनिया होके या दूसरे कोई इन्फेक्शंस होते हैं, ट्यूबरकुलोसिस हो जाता है, टीबी बोलते हैं, और वो सेकेंडरी इन्फेक्शंस होके एडमिट हो जाते हैं। तो जो फेफड़ों की तपासनी होनी चाहिए वो उतनी होती नहीं है अपने यहाँ पे, जैसे स्पायरोमेट्री या लंग फंक्शन टेस्ट कहा जाता है। तो इसका कारण क्या है? तो जो बच्चे होते हैं बचपन में हवा में बदल होने के बाद सर्दी खांसी होती है या गले में इन्फेक्शन होता है, कुछ बच्चों को टॉन्सिल का प्रॉब्लम होता है, कुछ लोग मुंह खुला रख के सांस लेते हैं या कराटे लेते हैं, या कुछ लोगों को साइनोसाइटिस होती है, आँख की एलर्जी होती है, कान की प्रॉब्लम्स होती है, या इवन खाने में बदल होने के बाद पेट बिगड़ना, इंडाइजेशन या एसिडिटी होना। तो ये भी कुछ एलर्जी के लक्षण होते हैं। सही मायने में उसके जो एक्सपर्ट्स हैं उनके पास अगर डायग्नोसिस होता है, निदान होता है, तो ये आगे के कॉम्प्लिकेशंस रोक सकते हैं। तो इन बच्चों को नॉर्मल हम टेम्परेरी एंटीबायोटिक्स या बुखार की दवाइयाँ, या कुछ लोग होम्योपैथी लेते हैं, कुछ आयुर्वेदिक ट्रीटमेंट लेते हैं, कोई यूनानी लेता है, कोई इलेक्ट्रोपैथी लेता है, या कोई घर की भी दवाइयाँ देते रहते हैं। तो टेम्परेरीली उससे कुछ बच्चों का कम होता है, तो कुछ बच्चे उसमें से और बढ़ के जाते हैं। नाक की हड्डी की प्रॉब्लम होती है, कुछ लोग बच्चों को फिर साइनस की प्रॉब्लम आगे चल के होती है, कुछ बच्चे खेलते वक्त मुंह खुला रख के सांस लेते हैं। तो ये सब एलर्जी की ही अलग अलग कॉम्प्लिकेशंस होती है। तो इसमें फिर सही मायने से क्या करना चाहिए? बहुत सारे बच्चों में या बड़ों में भी जिनको ये सिम्टम्स हो सकती है, अपने बेड में ही जो डस्ट माइट्स बोल के कीटाणु होते हैं, वो जो हमें आंख से दिखते नहीं, उसका प्रमाण बहुत होता है, लाखों होते हैं वो। तो कुछ बच्चों को या बड़ों को भी ये तकलीफ देते हैं। उसी तरह से कबूतर वगैरह जो आजकल बढ़ते जा रहे हैं, तो उनके पंख है, या जो अपने आजू बाजू में जो एनिमल्स होते हैं, कैट, डॉग्स, कुत्ते, बिल्लियाँ, उनके जो बाल इपिथेलिया बोलते हैं, या परागकण जो अपने आजू बाजू में पेड़ होते हैं, फूल होते हैं, उनके परागकणों का एलर्जी 200 गुना बढ़ गया है। क्योंकि जो गाड़ियाँ का धुआं या जो कंस्ट्रक्शन की डस्ट है, उसकी वजह से उनकी पोटेंसी और बढ़ते जा रही है। तो उसी तरह से अपने किचन में जो फूड पार्टिकल्स, जो खाने की चीज़ें कॉर्नर्स में जाके पार्टिकल्स बैठते हैं, या फ्रीज में हम रखते जाते रहते हैं, तो सब्जियां, फ्रूट्स लाते हैं, तो उसके साथ में भी जो बुरशी के कण होते हैं, जो स्पोर्स, वो दिखते नहीं हमें, या उसी के साथ में जो मधुमक्खी, मक्खी, ग्रास हॉपर, नाकतोड़ा बोलते हैं, या काली मूंगी, लाल मूंगी, रेड एंड, ब्लैक एंड, उनकी जो ड्रॉपिंग्स, उनकी जो सिट होती है, और उसके साथ उनके जो ड्राइड पंख होते हैं, फीदर्स, वास्प, तो ये भी हमारे साथ आते रहते हैं। तो हम इसके कंटिन्यूसली हम इसके संपर्क में होते हैं, और ये जो है हमें धीरे धीरे हमारे नाक में, गले में, फेफड़ों में बदल करते रहते हैं, और आगे चल के यही बदल जो है बड़े के
के दमा में, कारदमा में लेके जा सकते हैं। तो इसमें भी क्या करना है हमें, तो इनमें इनके एलर्जी टेस्ट बोल के जो मॉडिफाइड स्टैंडर्डाइज स्किन एलर्जी टेस्ट होते हैं वो करने के बाद उसके ऊपर हम इवन प्रतिकार शक्ति, एलर्जी वैक्सीन या डिसेंसिटाइजेशन बोलते हैं, अगर वो करेंगे तो उनकी इम्यूनिटी उसके ऊपर बढ़ के धीरे धीरे इनका जो इम्यूनिटी इनके ऊपर बढ़ेंगे तो इनके बदल भी रुक जाते हैं और लॉन्ग टर्म इन्हें फ़ायदा होता है। और टेम्परेरीली भी सिम्टम्स, उनकी जो लक्षण है इमीडिएटली कंट्रोल में आते हैं, उनके एंटीबायोटिक्स कम हो जाते हैं, दवाइयाँ कम हो जाती है, उनका खेलने कूदने का ये हो जाता है, उनकी बिल्ड अच्छी हो जाती है, उनकी तबीयत सुधरने चालू होती है। और इनमें से ही जो आगे चल के 50% लोगों को बड़पन का दमा, कारदमा, नाक की हड्डी के प्रॉब्लम, साइनोसाइटिस, आँख के एलर्जीज, स्किन एलर्जीज में बढ़ने वाले हैं जिसको आर्टिकेरिया हाइव्स बोलते हैं, वो रोक सकते हैं। थैंक यू।